हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू मेक सम चैनल। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी कैबेज और मटर की सिंपल सी सब्ज़ी बनाने की रेसिपी। इसे बनाने के लिए पहले मैंने कढ़ाई रख दिया है। कढ़ाई में मैं ऐड कर दूंगी ऑयल ऐड करना और ऑयल को गर्म होने देना है। ऑयल गर्म होते ही इसमें हम ऐड करेंगे राई, मस्टर्ड सीड्स ऐड करेंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़े से जीरा और उसके बाद एक छोटा सा तेज पत्ता ऐड कर रही हूँ। इससे थोड़ा सा अलग सा फ्लेवर आएगा, तो इसके लिए छोटा सा तेज पत्ता और थोड़ा करी लीव्स भी ऐड कर रही हूँ। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी ऑनियन और इसे मैं अच्छे से फ्राई कर लूँगी। इसको हल्का सा फ्राई करके लेना है। तो अब ये यहाँ पे फ्राई हो गया, तो अब मैं इसमें ग्रीन चिली ऐड कर रही हूँ। याद रखिए इसमें मैं चिली पाउडर भी ऐड करूँगी, रेड चिली पाउडर। तो इसलिए ग्रीन चिली अगर आपको चाहिए तो ऐड कर सकते हो, ये ऑप्शनल है। ये फ्राई होने के बाद इसमें हम ड्राई मसालास ऐड करेंगे, जैसे कि अभी मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे टर्मरिक पाउडर। इससे कलर अच्छा आएगा। और उसके बाद हमें यहाँ पे ऐड करना है रेड चिली पाउडर। इसमें आप चाहे तो थोड़ा गरम मसाला भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे गरम मसाला पाउडर नहीं ऐड करूँगी, रेड चिली पाउडर ऐड कर रही हूँ। और फिर इसे अच्छे से फ्राई करके लेना है। तो मैं इसे इस तरह फ्राई करके ले रही हूँ। अभी यहाँ पे फ्राई हो रहा है। ये खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है। अभी मटर का सीज़न है, तो प्लीज़ कैबेज के साथ मटर डाल के बना के ट्राई कीजिए, बहुत अच्छा बनेगा। अब मैं इसमें टोमेटो ऐड कर रही हूँ। टमाटर ऐड करने के बाद फिर से इसे अच्छे से फ्राई करके लेना है। और थोड़े से फ्राई होने के बाद हमें इसमें मटर ऐड करना है। तो यहाँ पे मैं मटर ऐड कर रही हूँ। फ्रोज़न मटर भी यूज़ कर सकते हैं, बट अभी फ्रेश मटर अवेलेबल है तो मैं वही यूज़ कर रही हूँ। तो इसे मटर के साथ अच्छे से मिक्स करके लेना है। इसके बाद में इसे ढक के कम से कम 5 मिनट तक धीरे स्लो फ्लेम में पका के लूँगी, क्योंकि कैबेज पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, मटर पकने में थोड़ा टाइम लगता है। तो मैं इसे ऐसे पका के लूँगी कम से कम 5 मिनट तक। तो ये हो गया है, हल्का सा पक गया है। तो इसके बाद में इसमें कैबेज ऐड कर दूँगी, जो मैंने छोटे पीसेस में कट करके लिया हुआ है। तो मैं सारे कैबेज ऐड कर रही हूँ। सॉल्ट इसमें मैं बाद में ऐड करूँगी, क्योंकि कैबेज ऐड करने के बाद क्वांटिटी कम हो जाता है, तो पहले से ही सॉल्ट नहीं ऐड कर रही हूँ। एंड में मैं इसमें सॉल्ट ऐड कर दूँगी। कैबेज ऐड करने के बाद इसे अच्छे से मसाले के साथ मिक्स करना है। तो मैं यहाँ पे मिक्स करके ले रही हूँ। अब ये मिक्स होने के बाद मैं इसे ढक के पकाऊंगी 10 मिनट तक, या फिर कैबेज पकने तक इसे पकाना है। तो अभी कैबेज पक चुका है। मैंने इसे तकरीबन 10 से 15 मिनट तक इसी तरह ढक के पकाया है। इसमें पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, कैबेज में ही पानी रहता है, तो पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप ही पक जाएगा। तो ये आप देख सकते हो हमारा भाजी बिल्कुल भी रेडी है। इसके बाद हमें इसमें सॉल्ट ऐड करना है। सॉल्ट स्वादानुसार ऐड करना है। और फिर इसे मिक्स करके ले रही हूँ। ये ऑलमोस्ट रेडी है सब्ज़ी हमारा। ये चपाती पूरी के साथ भी ये खाने में बहुत अच्छा लगेगा। और इसके बाद मैं थोड़ा सा सॉल्ट मेल्ट होने के लिए ये थोड़ा सा 2 से 3 मिनट फिर से पका रही हूँ ढक के। इसके बाद अभी हमारा सब्ज़ी रेडी है। इसमें हम गार्निश कर सकते हैं धनिया पत्ते से।
तो मैं यहाँ पे धनिया पत्ता डाल के इसे फिर से मिक्स करके लूँगी। तो आप देख सकते हो बहुत ही अच्छा दिख रहा है। चलिए ये मैंने अभी सर्व कर लिया है, रेडी है हमारा सब्जी। थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स ऊपर से डाल देंगे तो बहुत अच्छा दिखेगा। बनाना भी काफ़ी सिंपल है और जल्दी से बन जाता है, ज़्यादा टाइम तो लगता नहीं है, जल्दी बन जाता है। और नॉर्मल कैबेज की सब्ज़ी से ज़्यादा थोड़ा सा अगर मटर ऐड करेंगे थोड़ा अच्छा बन जाएगा। प्लीज़ इसे बनाना ट्राई कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।